कुछ लोग पैसे बचाने के लिए केवल दरवाजे और खिड़की के ऊपर लिंटल बीम देते हैं। ये सही नहीं है। लिंटल बीम पूरी दीवार में दी जाती है, जिसकी चौड़ाई उस दीवार के बराबर होती है और गहराई 8 इंच होती है। इसमें 4 रॉड 10 mm की और 7 इंच के गैप में रिंग दी जाती है। अगर दीवार 4 इंच की है तो लिंटल बीम की गहराई 4 से 5 इंच दे सकते हैं, क्योंकि 4 इंच की दीवार का खुद का वजन भी कम होता है। दरवाजे और खिड़की के ऊपर छज्जा लिंटल बीम के सपोर्ट से बनाया जाता है, जो मैक्सिमम 1.5 से 2 फीट का होता है। लिंटल बीम पूरे घर को मजबूत बनाती है और दीवार के क्रैक को लिंटल लेवल से ऊपर जाने से रोकती है।